स्टॉप स्क्रॉलिंग राइट नाउ, क्योंकि ये कार एसयूवी किंग को डिस्ट्रॉय करने वाली है। ये है ऑल न्यू एमजी मैजेस्टर। सोचो कितना बड़ा तुम एक्सपेक्ट कर रहे हो, भी बड़ा जितनी पावर तुम इमेजिन कर रहे हो उससे भी ज्यादा, और फॉर्च्यूनर के लिए ये एक डेंजरस वार्निंग है। इसका लुक देखो, इतना अग्रेसिव, ये नॉर्मल एसयूवी नहीं है। अंदर जाओ, पूरा लग्जरी फील, मैसिव स्क्रीन, प्रीमियम वाइब्स, नेक्स्ट लेवल। और ऑफ रोड ये कार चलती नहीं, आरआईजे करती है। अगर इसका प्राइस शॉक दे दिया ना तो फॉर्च्यूनर का गेम ओवर। अब सच बताओ, फॉर्च्यूनर लोगे या मैजेस्टर स्विच करोगे? कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।